बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं डॉक्टर आमिर हमीद, DHMS RH MP। क्या आप नाक से बहने वाले पानी, छींकों, भारी सर और थकावट से परेशान हैं? तो सुने एक आसान और बेज़रर इलाज जो सिर्फ़ और सिर्फ खाने वाले नमक, टेबल साल्ट यानी सोडियम क्लोराइड से तैयार किया जाता है। और कमाल की बात यह है कि इस इलाज में नमक की मिकदार इतनी कम इस्तेमाल होती है कि आपको नमक का जायका तक महसूस नहीं होता। नमक से बनने वाली ये छोटी छोटी टैबलेट्स नेट्रम्योर 6X के नाम से तैयार की जाती हैं, लेकिन इन्हें बायोकेमिक साल्ट थेरापी के ऐसे साइंटिफिक प्रिंसिपल्स के तहत तैयार किया जाता है कि इन्हें खाने के चंद मिनट बाद ही आपको बहती नाक, छींकों, सर का भारीपन, सर दर्द वगैरह तमाम तकालीफ में कमी महसूस होती है। नेट्रम्योर 6X टैबलेट्स ना तो एलोपैथिक टैबलेट्स हैं, ना ही ये होम्योपैथिक टैबलेट्स हैं, बल्कि ये बायोकेमिक साल्ट्स हैं। लेकिन आमतौर पर ये आपको होम्योपैथिक फार्मेसी या स्टोर से मिलेंगी। ये टैबलेट्स आप किसी भी अच्छी फार्मेसी की बनी हुई हासिल करें, क्योंकि पाकिस्तान, इंडिया और जर्मनी में, बल्कि दुनिया के बेशुमार ममालिक में मुख्तलिफ फार्मेसीज़ इन्हें नेट्रम्योर 6X के नाम से ही बनाती हैं, लेकिन पैकिंग की शक्ल में हर कंपनी का एक अलग स्टाइल है। लिहाजा आपकी सहूलत के लिए मुख्तलिफ अच्छी कंपनियों की पैकिंग्स मैंने आपको स्क्रीन पर दिखा दी हैं। आप इन फार्मेसीज़ की या इनके अलावा किसी भी अच्छी फार्मेसी की नेट्रम्योर 6X टैबलेट्स हासिल करें और इन्हें इस्तेमाल करके और इनका हैरान कुन रिज़ल्ट देखें। तरीका इस्तेमाल ये है कि इन्हें आपने पानी या लिक्विड के साथ नहीं लेना, क्योंकि ये कड़वी बिल्कुल नहीं है, इसलिए आप इन्हें डायरेक्ट अपने मुंह में रखकर आराम से चूसते रहें। बड़े अफराद दिन में 4 टैबलेट्स 4 से 5 बार तकलीफ़ की शिद्दत के मुताबिक ले सकते हैं, और बच्चों को 2 टैबलेट्स दिन में 3 बार देना ही काफ़ी है, जबकि बहुत छोटे बच्चों को 1 टैबलेट दिन में 2 बार देना काफ़ी है। ये टैबलेट्स मुंह में रखते ही आसानी से घुलना शुरू हो जाती हैं, जिन्हें आप बाद में आसानी से निगल सकते हैं। तो डियर व्यूअर्स, इन टैबलेट्स से आपको कितना फ़ायदा हुआ, नीचे कमेंट लिखकर ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। आपका अपना डॉक्टर आमिर हमीद। अस्सलामु अलैकुम।